salt, potassium, dichromate. In presence of acidic excess that involves dichromate. If you take chromate in presence of acidic excess that involves dichromate, KI27O-, and if you want chromate dark, you can use OH minus. The reaction with OH minus can give dark chromate from dichromate. That could be important reaction, for example. So, if you ask me in presence of potassium salicylate, potassium hydroxide can give potassium chromate and C2 resistances along with formation of C2. Now, this reaction then means injection of any chromium compound, okay, in presence of or any potassium compound with Fe, etc., you can get KB ferrofluor formation. So that can itself be a preparation reaction of KB ferrofluor. Number 2. Let's see your given question. Question is like you have a compound Fe2O4, or that should be FeCl4. FeCl4 reacting with a base K2CO3, reacting with potassium nitrate. Now, what could be final compound of this? You can again get formation of K2Cl4. Chromium sulfate. What is formula of chromium sulfate? Cr2SO4O3. We have this chromium sulfate in presence of basic condition. What is the answer to this question? That means if since you are like to NaOH, then get Na2CrO4. So you know, we get Na2CrO4 plus sodium sulfate plus H2O will go into water, these things you know. Okay, I'm running this question. We'll put 10 NaOH. We can have a Na2CrO4. We have 2 NaOH. And 3 NaOH, 8 H2. So that Na2CrO4, that is a chromate compound, reacting with carbon dioxide. You all have to know that carbon dioxide is an acidic gas. In presence of acidic gas, it will convert into dichromate. Let's say we take SO2. Make dichromate. Don't think about it. Make dichromate. And these kind of reactions should be more in there. Along with the ringing variation of NaOH2, reaction should be balanced. That is second reason. Primary thing is, you should be conducting the right product. Okay, balancing is second reason. Conducting the other balance is wrong. This is product not important for us. Now, let's see your moment. NaOH2O7. Reacting with K2. So, यहाँ पे आयन सेक्शन हो जाएंगे. ये सोडियम प्लस है, ये पोटेशियम प्लस है. तो वो सबसे यहाँ पे K2Cl7 प्लस NaCl बन सकते. बट ये बॉन्ड क्यों ब्रेक हो पा रहा है? ये आयन सेक्शन क्यों हो पा रहा है? क्योंकि ये आयनिक कंपाउंड है और ये भी आयनिक कंपाउंड. अब मान लीजिए कथन कर रहे हैं, ये नहीं कर रहा हमें आयन एक्सचेंज कराने हमें लेके आ गया K2Cl. तो रिएक्शन नहीं हो पाएगी. तो पीजी सेल तो केवलियम में से जा रहे हो, आयन से ब्रेक होना नहीं पसंद करेगा. सबसे कंपाउंड वहां पे पीजी के स्लाइड में बना के नहीं आएगा एग्जाम. तो इस तरीके से चीजें गर्म हो जाएंगी. बायोक्रोमी सीटिंग मैनेजर क्रोमी क्रोमियम ऑक्साइड वही क्रोमियम ऑक्साइड जिसे स्लाइड में होती and you will get formation of oxygen. Now, we have another reaction. One thing is chromate preparation. Two other reactions are
क्रोमियम ऑक्साइड के प्रोटेशन में, तीसरा रिएक्शन करते हैं ऑक्सीजन गैस बनाने वाले रिएक्शन में, चौथा ये हीटिंग इफेक्ट में पड़ सकते हैं, पांचवा ये डायटोमेट की रिएक्शन से पड़ सकते हैं। तो हर तरीके से सेवन रिएक्शन है, अलग अलग तरीके से रिपीट हो सकते हैं। तो डायटोमेट को हीट करने पर पहले क्रोमियम ऑक्साइड और ऑक्सीजन मिलता है, एक्सेप्ट एक्सेप्शन होगा, एक्सेप्ट राइट आउट अमोनियम डाइक्रोमेट, एक्सेप्ट अमोनियम डाइक्रोमेट, इट इज हीट अमोनियम डाइक्रोमेट, वेट एग्जैक्टली गेट इज नाइट्रोजन गैस, सीआरटी इशू नहीं रहेगा वो भी ठीक है, वाटर मिलेगा इसके बाद, फोर मोल्स ऑफ वाटर। नेक्स्ट इज योर हीटिंग K2CrO7, तो एक्सपेक्टेड प्रोडक्ट इज K2CrO4, प्लस CrO3 एंड ऑक्सीजन। ओके, K2CrO4 इज पोटेशियम क्रोमेट, CrO3 क्रोमियम ऑक्साइड एंड ऑक्सीजन। मैं यहां से उसका कलर देख लो, CrO3। ओके, दिस इज कॉल्ड अ कंपाउंड विथ ग्रीन फ्लेम, अ कंपाउंड विथ ग्रीन फ्लेम, तो CrO3 ग्रीन रेसिड्यू या ग्रीन फ्लेम ऐसा कोई भी यूज किया जाए तो समझ जाइए CrO3 की बात हो रही है। ग्रीन रेसिड्यू या ग्रीन और कंबशन विथ ग्रीन फ्लेम, तो क्रोमियम को बताना आसान होगा, ग्रीन फ्लेम लेना। तो अमोनियम क्लोराइड K2CrO7 को हीट करने से ब्रेक होकर मिल रहा है, तो मतलब कहीं ना कहीं बीच में डालो और बन को ब्रेक दिए, क्योंकि हम उसको रोक नहीं पाएगा। कहां पर स्ट्रक्चर में होता है डाइक्रोमेट विद एक्सप्लोस इज अ स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजर, स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजर, और यू टू वेरी स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजर। CrO2 को हम माइनस टू कम दे प्लस टू, तो अगर एन कट को प्लस टू चेंज टू टू चेंज दस थ्री नेक्स्ट चेंज दस टू लेट एन कैचर सिक्स बैलेंस ऑफ रिएक्शन यू में गेट थ्री देन फोर टू वन टू दिस अकाउंट ऑफ फोर क्रोमियम क्लोराइड and specifically the reaction is given by chlorine G2CO down to the same. So write down, this reaction requires ionic chloride. This reaction requires presence of ionic chloride. So we can take acidified chlorate or dichlorate with only ionic chloride. Don't take covalent chloride. Covalent chloride cannot give this reaction. Very important, because if you have a good substance, second chemical is your reaction to your room. ओके, तो क्लोरीन कंपाउंड नहीं यूज करना, आयोनिक कंपाउंड ही यूज करना। क्लोराइड ब्रोमाइड आयोडाइड ऑफ सिल्वर लेड मर्क्यूरस सीट्रेट आयन्स आर इनसॉल्युबल इन वाटर। कनेक्टेड दिस रेडिश ब्राउन कलर गैस और ब्राउन कलर वेपर समटाइम्स इज कॉल्ड रेडिश ऑरेंजेस और ऑरेंजेस रेड, तो दोनों सैंपल कलर एग्जैक्टली आप नहीं बोल सकते कि रेडिश की दिख रहा है, रेडिश ऑरेंज ऑरेंजेस रेड रेडिश ब्राउन ब्राउनिश रेड कुछ भी लिखा जा सकता, सो दैट इज बेसिकली CrO2 एंड CrO2 व्हेन वी डिसॉल्व इट इन वाटर you can get formation of radon H2CrO4, which is called chromic acid. H2CrO4 so now the statement of example of this, which is reaction of chromochloride with sodium hydroxide, reaction of chromochloride with lead acetate,
Can we do lesson? यहाँ से लेट हुआ है तो आपके एसिडेट आपने यूज किया है कुछ यहाँ पे तो सोडियम एसिडेट एंड वॉटर तो यू जो स्टार वॉटर सोलबल एक्सेप्ट थ्री ऑल सोलिड्स आर वॉटर सोलबल एक्सेप्ट थ्री नाउ थ्री One is boron, other one is silver, third one is lead. All chromates are boron chromate, yellow color, silver chromate, red in color, and lead chromate, yellow in color. Thank you. The boosted oxidizer is a brilliant thing, very good. Then you can get reactions like K2O7 2 minus, reaction with SO3 minus. So, together, इसे ऑक्सीडाइज करना चाहेगा और खुद को रिलीज करेगा खुद बना रहे हैं प्लस प्लस भी और इसे ऑक्सीडाइज कर रहे हैं एसएसओ फोर माइनस है वाटर कौन सी स्टेज में पहुंच गया माइनस वन प्लस सिक्स और यहां पर क्या स्टेज थी माइनस सिक्स प्लस वन प्लस फोर माइनस सिक्स माइनस वन माइनस फाइव प्लस फोर क्या कह रहे कौन उन्होंने पहले किया है सी आर ओ फाइव रिजीज सी आर ओ फाइव Along with the chlorophyll, the first thing is, we need to add some water, etc. So the main compound is chlorophyll, and what is this compound? This we have discussed earlier. Okay? Better light structure and other things, along with oxygen state. Next one, HCl. Na2B4O7 with HCl. Can get boric acid, और ऑर्थो बोरिक एसिड ऑर्थो बोरिक एसिड अलॉन्ग विथ सोडियम क्लोराइड बहुत कुछ एग्जाम में देख से आने के बैलेंस एक्शन इज लाइक दिस नाउ टू हीट दिस ऑर्थो बोरिक एसिड इसका हीटिंग से भी बहुत ज्यादा कुछ एग्जाम में इसको हीट करने में मिलता है एचडीओ एचडीओ और एचडीओ को फर्दर हीट करने के क्या मिलेगा डीटीओ तो ये रिएक्शन यहां पर इंपॉर्टेंट हो जाएंगे मेटा बोरो और कार्बन बोरिक ऑक्साइड यहां पर कौन से मिल रहा है डी टू ओ थ्री का नेक्स्ट इज रिएक्शन ऑफ डी एफ थ्री विद मैग्नीशियम अगेन दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट रिएक्शन राइटिंग ऑनलाइन फॉर दिस बोरॉन हाइड्राइड विद एल्कली एल्युमिनियम और मैग्नीशियम boron hydride with alkene aluminium or magnesium or boron fluoride जहां पर boron hydride है और fluoride भी कर सकते तो boron fluoride की रिएक्शन अगर करा रहे हो क्या फ्लोराइड की मैग्नीशियम से तो फॉर्मेशन दे सकता है boron का MgO2 को बाहर करा देगा इससे भी boron बनाया सकता है सिमिलरली boron hydride दे दीजिए aluminium फॉर्मेशन करा दीजिए बोरॉन अलग हो जाएगा एएलएचसी वन में क्योंकि बोरॉन फॉर्मेशन की रिएक्शन हो जाएगी तो एग्जाम लेट फॉर क्वेश्चन एनएडीओ4 प्लस मैग्नीशियम क्या लिखते आगे समझ में आ रहा है कि बोरॉन का कंपाउंड है यहां पर मैग्नीशियम है तो बोरॉन अलग कर देंगे बाकी का रिजल्ट आप अलग लिखते हैं क्या बना रहेंगे एनजीओटू प्लस एनजीओटू प्लस एन एफ लाइफोल डिफियन गेवन केडीएफोर प्लस एल्यूमिनियम बोरॉन प्लस एएलएच3 प्लस के डीएफ3 रिएक्शन विद लिथियम हाइड्राइड कैन गेट डी2H6 प्लस एलआईओ दिस कैन गेट डी2H6 प्लस एलआईओ यू कैन गेट बैलेंस रिएक्शन 6-2 दिस इज 6 एलआईओ ओके नाउ डी2H6 इज इंपॉर्टेंट कंपाउंड बिकॉज ऑफ इट्स बॉन्डिंग तो कैसे पूछते हैं डी2 एच एक्स की वैल्यू या एल2 प्लस एक्स की वैल्यू में क्या डिफरेंस है क्या डिफरेंस होगा ये तो आपके कम कंप्लीट है तो
about 3 electrons or so, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Can I show you that way, Dara? Take the answer to the back bond. Now, you have a system for consistent data, right? What is back bonding? So we can have P5, P5 bonding, P5, D5 bonding, etc. Now, what is P5, D5 bonding? Proton structure of boron, 1s2 to OH2, PP1. Chlorine, 1s2 to OH2, 2P5. Because of the 2P1, you can say this is this kind of structure, 2P5 is this kind of structure. So, if you draw structure of hybridized orbitals for BF3, boron is in sp2 hybrid 3. Sp2 ka matlab kya hoga? A+ orbital boron ka aur 2p orbital mix kar liya aapne aur hybridize kar liya to formation sp2 mil jayega. Ek orbital agar bach gaya jiska naam hai 3z, to kahe se is this BF3 forming sp2 hybridized structure. So 3 hybridized orbitals are like this in sp2. And one pure orbital, which is out of pelvi of any kind of mixing, is perpendicular to the plane. This is PZ. Are you getting this? Without that man, okay. Commission is going to be D2F60 along with AL2O3+ lithium chloride. Hydrides of elements. So element type reacting with water can be hydrides of elements. For example, let's say you have Mg3b2. So magnesium boride reacting with water can give hydrides that are B2H6, B2H6 along with magnesium and acid. Let's say you are using H2O, so you are getting MgH2O, if you are using H2SO4, you are getting magnesium sulfate. These kind of answers you can work. Formation of diboron. Now let's say, let's say you have a reaction, NaBH4 reacting with iodine. Well then, this forms diboron. Diboron will be in that form. Along with that, you get formation of sodium iodide and formation of hydrogen gas. Sodium iodide and hydrogen gas. Similarly, if you have D2O3 plus carbon and hydrogen, you can get D2O6 carbon monoxide. We have combustion mechanism both of us. That forms D2O3. That forms D2O3 plus water. D2O3 plus water. Now, write down my lines of the question. Diboron is highly explosive and combustion with oxygen gives more energy that's why this reaction is used in rocket fuel mechanism. Kahan pe use karte ho? रॉकेट के प्रोपल्शन सिस्टम में और रॉकेट की मैकेनिज्म में यूज करते हैं. नेक्स्ट पॉइंट इज फायर एंड वाटर. ओके, वेरी इंपॉर्टेंट रिएक्शन टू सब एग्जाम. फॉर्मेशन ऑफ ऑर्थोनोरिक एसिड अलॉन्ग विथ फॉर्मेशन ऑफ हाइड्रोजन गैस. And that's why it's given hydrogen condition in the middle of the highly exothermic reaction or even after steroid and this is highly exothermic reaction. Highly exothermic reaction. Three things are B over 7-4 minus in this structure at all. This is stable tetrahedral. The compound is in this case.
sp3 hybridized structure, which is stable tetrahedral compound. So it always tries to form this kind of compound. Helium ion kind of formation here, HCl plus kind of formation here. Now the next thing what you can do is, you can remove one H plus, leaving its electron with oxygen, and finally we get formation of BOOH proton along with H plus. So two neutral compounds. So B2H6 can be heated up into B4H8 plus B4H10 plus B5H9 plus another compound. That's why it's a heating effect coming into the atom. So this is our compound. So I don't structure of B2H6 formula like this. ये सबसे ग्यारह पॉइंट होगा एग्जाम में आ सकता है. बोरॉन हाइड्रोजन हाइड्रोजन कोऑर्डिनेशन टू अमोनिया कोऑर्डिनेशन टू अमोनिया एंड यहां पे दोनों कोऑर्डिनेशन है. एक दूसरा सबसे बनाएंगे बोरॉन हाइड्रोजन हाइड्रोजन दिस इज माइनस एंड दिस इज प्लस. तो दिस काइंड ऑफ formation is shown by this compound. The one is called diammonium and the other is called diborane. So follow with it. You can say B2H6 dot 2 NRC B2H6 dot 2 NHRC. Okay. Similarly, if you have B2H6 reacting with 2 moles of ROR, what is ROR? Ether. That can be only changed in B2H6 dot 2 moles of ROR. So mainly what we are doing is we are giving nuclear form coordination to electrophile. Also along with some other information that we are looking at. Next question. Well done. B2H6 got 2 MSP. That compound, first compound. This compound. B2H6 got 2 MSP. Other is a heat curve. Ye reaction bahut bada hai jaan kare. Now the very variation is done. Treating of B2H6 2NH3 can give a very bond compound, which I already discussed, B3N3H6. So what is the one? Borazole, organ colic, borazine, organ colic, inorganic benzene. Borazole, borazine, or inorganic benzene. All three are very same for this. Inorganic benzene. Now why this is called inorganic benzene? You have already discussed. No need to discuss it again. Can you discuss? Inorganic benzene se jyada reactor hai, kam reactor hai? Jyada reactor, kam stable. Benzene jyada stable ho sakta hai. Aromatic compound, ye kam stable, jyada reactor. So right now, this compound is very much reactor in comparison to benzene. Very much reactive in comparison to benzene. Benzene can give substitution reaction. Benzene can give, so benzene is less reactive in comparison to inorganic benzene. Inorganic benzene. So I say this is more reactive. First point, second point. Benzene would have given substitution. Which substitution? Electrophilic substitution. This can even give addition. It's the first talking about that. So the aromatic nature means the addition is there. Benzene is an aromatic compound. This is not aromatic. So aromatic is what I mean. This is structural similarity and other.
बाकी सब तो यहाँ पर समीक्षा मिलेगी बोरोन नाइट्राइड प्लस हाइड्रोजन ट्राइडॉन फिजिक्स फॉर्मेशन ऑफ डीएन सेकेंड टू यूज इन कटिंग टू नेक्स्ट रिएक्शन ऑफ अनसैचुरेटेड कंपाउंड विद बी2H6 रिएक्शन ऑफ अनसैचुरेटेड कंपाउंड विद बी2H6 तो अनसैचुरेटेड कंपाउंड विद बी2H6 नेक्स्ट वन लेट्स सी यू हैव R2O11 दिस यू हैव डन एन एल्कीन पहले कर चुके हो एल्कीन की रिएक्शन बीएचसी से आपस में बात नहीं बीएचसी कैसे करोगे तो यहां पर लेंगे बीएचसी के डेफिशिएंट है तो डेफिशिएंट है इलेक्ट्रोफाइल की तरह तो यहां पर अटैक कर सकते हैं अटैक कर दो ऑप्शन में यहां से अटैक करते हैं प्लस से बाहर आएगा उधर से अटैक करते हैं प्लस से क्या बेनिफिशियल होगा प्लस कैश को उनसे रखना सोल्यूशन अपडेट करो क्या बनाओगे यहां पर क्या और दूसरी बार क्या होगा एक्स माइनस सोल्यूशन यहां से अटैक हो जाएगा तो कंपाउंड इस तरीके से अगर हम फिर तीन लोगों से इसका बर्गर अटैक करते जाएंगे तो कंपाउंड कितने बढ़ गया तो फाइनली R2CH2 क्या बोल कर हम लोग लिखते हैं R2CH2 कैसे बनता है पहले अल्फी में कैसे बनता है पहले है ना ये दूसरा अटैक करेगा क्लस्टर यहां आएगा बाद में एक्स माइनस यहां से अटैक करके रह जाएगा अगली बार फिर से कंपाउंड अटैक करेगा इसी R2CH2 से फिर से रिएक्शन होगी ना फाइनली अगर इसे हम प्रोवाइड करेंगे H2O तो फॉर्मेशन मिलती है एच आ जाएगा R CH2CH2H अगर हम फॉर्मेशन लेना चाहते हैं HOH अगर हम पेरोक्साइड से रिएक्शन करा दें तो फॉर्मेशन आएगा R CH2CH2H ये सारे रिएक्शन का कैसे दें फिर देना कुछ रिएक्शन हाइड्रोवेरिएशन ऑक्सीडेशन रिएक्शन दिस इज योर डन रिएक्शन ऑफ DR3 विद एन एसिड कैन गो एल्कीन प्लस बोरिक एसिड एल्कीन एंड बोरिक एसिड ओके नंबर वन प्रिपरेशन रिएक्शन प्रिपरेशन रिएक्शन तो वेट ऑन पहले जो B2O7 रिएक्शन विद कॉन्सेंट्रेटेड एक्सचेंज कैन गिव फॉर्मेशन ऑफ H3DO3 फोर मोर दिस इज टू मोर एक्सचेंज अलॉन्ग विद गिव फॉर्मेशन ऑफ सोडियम क्लोराइड वेरी मोर लाइन से कंपाउंड्स ऑफ क्लोरीन हैव मोर चार्ज डेंसिटी has more charge density, that's why reaction towards water, and there is no requirement to mix concentrated acid, ये क्वेश्चन अच्छे पूछ सकते हैं आपसे क्योंकि ऐसा देखा जाता है कि दो रिएक्शन हम यहाँ पे करा रहे हैं अगर ये रेस्ट मान B2O3 से करा दे और सिर्फ वाटर में ला रहे यहाँ पर मैंने लिखा है कॉन्सेंट्रेटेड एक्सचेंज यहाँ पे मैंने कहा सिर्फ वाटर तो फिर से कंपाउंड बन कर जाता है H3DO3 इसका रीजन जो एक्सप्रेशन आज आपसे एक्सप्लेन कर सकते एक्सप्रेशन दो दैट B2O3 इज इक्वल टू बाई चार्ज डेंसिटी इट इज इजीली रिप्लेस बाय OH and come out of solution. Next point, reaction number 2, boron nitride ki reaction water se kara dein, boron nitride ki reaction water se kara dein, to yahan pe bhi commission milta hai boron, DO and start se ammonium. Ammonium ko check karne ke liye aap HCl de sakte hain, yahan pe ammonium chloride ka white smoke form ho sakta hai. Crystals of ammonia, white smoke of ammonium chloride.
ओरल लैंग्वेज जैसा बनाओगे एडी इफेक्ट का बीडी इफेक्ट का टू एन एस टी वन बोल तो नॉर्मली बिल्डिंग जैसे बनाते हैं एडी इफेक्ट को थ्री मोड का बीडी इफेक्ट और टू एन एस टी नेक्स्ट इज बी टू एस थ्री बोरॉन सल्फाइड विद वॉटर सिक्स मोड ऑफ वॉटर दिस कंपाउंड कैन अगेन गिव बी ए फोर्साइड टू मोड अलॉन्ग विद फॉर्मेशन ऑफ हाइड्रोजन सल्फाइड गैस हाइड्रोजन सल्फाइड गैस स्मेल इसमें बैटन एग सल्फर की बेसिक प्रॉपर्टी है बैटन एग और पॉस्टिंग की स्मेल कैसी होती है फिशी फिशी स्मेल होती है ओके तो रॉटन फिश स्मेल फॉर पॉस्टिंग पीएच थ्री तो बेसिकली पॉस्टिंग का रिस्क ना सी ए टू बी सिक्स के इलेवन की रिएक्शन करा दो एस ए टू वॉटर के साथ ये कंपाउंड काम करके रहता है फिर से एस पी डी ओ थ्री सिक्स मोड ऑफ एस पी डी ओ थ्री विद कैल्शियम सल्फेट में सल्फाइड कैल्शियम सल्फाइड सी एस ओ थ्री कैल्शियम डायरी रिएक्शन क्या होगी कॉमेंशन और ये ओर का नाम दो चीजें बताने की आपको सी ए टू बेसिक चलेंगे पहले सी ए टू बेसिक चलेंगे कैलेवन एट ये फर्स्ट क्लास के लिए पढ़ा था शीट में भी लिखा है नेक्स्ट हम एन ए टू बी फोर एस एवन टू रिएक्शन करा दो सल्फ्यूरिक एसिड की वॉटर की प्रेजेंस है यहां से भी फॉर्मेशन हो सकता है बोरिक एसिड ऑर्थो बोरिक एसिड अलॉन्ग विथ सोडियम सल्फेट ओके तो ये सारी रिएक्शन आपको फॉर्मेशन दे रही है बोरिक एसिड का बेसिकली ध्यान से देखा जाए तो क्या कर रहे हो किसी भी बोरॉन के कंपाउंड का हाइड्रोक्सिलेशन कर रहे हो या बोरॉन के कंपाउंड की एसिड से रिएक्शन कर रहे हो और आपको फॉर्मेशन मिल रहा है ऑर्थो बोरिक एसिड एच टू सल्फर एच टू फोर वॉटर और पोस्ट करते हैं एच टू एन कॉन्सेंट बिकॉज यहाँ पे ऑलरेडी वॉटर कॉम्पोनेंट होगा एनर्जी बी फोर सेवन डॉट टेन एच टू यहाँ पे ऑलरेडी कॉम्पोनेंट इट इज इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट इट इज इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट दैट्स व्हाई क्या होगा ये ठीक है समझना उसके भी उसमें जरूरत ही बढ़ जाए नेक्स्ट पे ये होगा समझना कमीशन कर सकते बी एस ऑल्सो माइनस बनेगा समझना कैसे कमीशन सेकेंड पॉइंट सिंटिंग इफेक्ट सिंटिंग इफेक्ट Heating effect. If you heat this at 100 degrees Celsius, that forms HOB double bond. Okay? Or basically, what is this compound? Metal, boric acid, or you can call it HBO2. Metaboric acid or HBO2. Along with water. Along with water. Now this heating effect is very important. Heating of HBO2 further strong heating or strongly heated can get formation of G2O3 along with formation of water. Where is G2O3 guys? Boric anhydride. So you call it boric anhydride. Or say call number and the data. Boric boron sulfate oxide. सबसे अच्छा वो तो मिल सकते हैं जब कंप्लीट रेशन है वन टू का रेशन है पार्शियल रेशन का है बी वन पॉइंट फाइव एट वन बी वन पॉइंट फाइव एट बी टू होती है बी वन पॉइंट फाइव एट और बी वन एट टू बाई टू सेकंड वाले बोरिक एनहाइड्राइड और सबसे अच्छे और बोरिक एनहाइड्राइड को वाटर दे दोगे तो क्या मिल जाएगा वाटर से कहां कौन सा होगा बोरिक एसिड का पहुंच जाएगा इसलिए उसका एनहाइड्राइड है तो एनर्जी जो बताया था एनर्जी थ्री मोड का वॉटर और रिमोवेंस रिएक्शन एंड यू गेट फॉर्मेशन ऑफ अ कंपाउंड वेर यू हैव बोरॉन अटैच विद ओ सी डी एस फाइव ओ सी डी एस फाइव ओ सी डी एस फाइव ओके अलॉन्ग विथ थ्री मोड ऑफ वॉटर दिस कंपाउंड इज लीकेज इन स्ट्रक्चर तो एल्कोहल से रिएक्शन करके इसलिए कंपाउंड फॉर्म हो रहा है और ये कंपाउंड लिक्विड स्ट्रक्चर है ये कैसा कंपाउंड है
यू ऐसे कंपाउंड है जैसे कि आईडियाइज का मनाते हैं एसिटल गीटल, एसिटल गीटल सुना है सीओ सीडीएसआई आईडियाइज के रेशन करके वैसे कंपाउंड हो रहे हैं. नेक्स्ट इज दिस रिएक्शन कैन बी यूज, दिस रिएक्शन कैन बी यूज एज टेस्ट ऑफ बोरॉन. दिस रिएक्शन कैन बी यूज एज टेस्ट ऑफ बोरॉन. Reaction of H3BO3 with HS. Reaction of H3BO3 with HS can give boron trifluoride. I don't mind for this. Burns with green flame. Maybe green flame ke saath burn karte. Burns with green flame. H3BO3 plus HS can give BO3. बीएफ3 से जब बीटो एसिड बनाने तो क्या करोगे? पढ़ाया था अभी बीएफ3 काले से नहीं था शुरू के लिए तो रिवाइज कर सकते हैं साल से बीएफ3 से वापस कन्वर्जन कैसे बनाओगे. लाइक इफ यू हैव Na2B4O7 रिएक्शन ऑफ दिस विद CaH2 कंपाउंड ऑफ क्लोराइड प्रोड्यूस ऑफ H2O4 टू एब्जॉर्ब टू रिमूव वाटर कैन गिव बोरॉन ट्राइक्लोराइड अलॉन्ग विद sodium sulfate, calcium sulfate, and water. In the balance of reaction, you have 4-1-6-7 and 1-1-2. Balancing is secondary and repeating again and again. Main thing is product, if you have to do it. H3BO3 is a weak acid. Titration of H3BO3, अगर रिएक्शन करा दें सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ जो कि एक स्ट्रॉन्ग बेस है तो ये फॉर्मेशन देता है Na+BOH-OH-OH-Na+BOH-OH-OH. कैसे बन गया आपको समझ में आना बहुत आसान है. यहाँ से OH- माइनस निकल रहे और OH- माइनस कहाँ पे जा रहे हैं इस दौरान के बाद कार्बोनेट करने से लगे जैसे कि वाटर में बताया टू रिएक्शन. तो सिंस दिस ग्रुप इज ओएच माइनस एक्सेप्टेड ये ओएच माइनस से कोऑर्डिनेशन एक्सेप्ट करेगा और फॉर्मेशन देता है डी ओएच होल फोर माइनस सिंपल रिएक्शन वाटर से रिएक्शन पॉइंट. नाउ अगर इसकी केस को हाइड्रोलिसिस कर दीजिए तो से आगे कर दीजिए तो कंपाउंड फॉर्म कर सकते हैं Na2BO2 सोडियम मेटाबोरेट अलॉन्ग विथ वाटर. सोडियम मेटाबोरेट अलॉन्ग विथ वाटर एंड दिस कैन गिव दैट योर इनिशियल कंपाउंड H2BO3 प्लस सोडियम हाइड्रोक्साइड वापस जहां चले तो वहीं पहुंच गए. ओके दिस पॉली हाइड्रोक्साइड कंपाउंड and that too a strong compound जिसमें एक ही तरह OH लगे. पॉली हाइड्रोक्सिल का मतलब होता है हाइड्रोक्सिल मीन्स OH ग्रुप, पॉली मीन्स सही सारे, सिन मीन्स यहाँ पे सेम साइड OH लगे. दिस का मतलब दो ओके पॉली पॉली और दिस मतलब दो यहाँ पे हैं. आप दो तरह भी कर सकते हैं ग्लाइकोल भी यूज कर सकते हैं ग्लाइकोल यूज कर रहे हो टू डेज CH2OH and you are reacting with compound with can say in this reaction you can do the reaction on the same line which we have done here. So same reaction कर सकते water में क्या तो complete करो reaction क्या बना हो. तो एक तरफ alcohol है और दूसरी तरफ ये compound है तो मैं सकते हैं यहां से ये question आपको अलग करना कंपाउंड का समझ आएगा CH2OH कंपाउंड टू मोर वाटर इज रिमूव एंड गेट दिस कंपाउंड. टू मोर वाटर आर रिमूव एंड गेट दिस कंपाउंड.
Okay. By using radio reaction, excess amount of glycol water used here. You have glycol water from donor used here, eggman used here. Now you have glycol water from here. So, now you have glycol water from here. OH CH2. CH2 OH. और तो इधर से भी रेडियो लगा सकते हो तो दो भी देने के लिए कितने होते हैं चार और इस कंपाउंड को देने क्या बंधन बनता CH2O CH2O B O O CH2 CH2 ओके तो कंप्लीट ग्रुप स्ट्रक्चर हो गया देन ये रहोगे देन reaction with water. What is my answer to generally it does not react with generally it does not react with water. It is only OH minus acceptor. It is OH minus acceptor. Now SCDO3 with water, your reaction you have done earlier also. Radiation is formation of this compound. It is this compound. Okay. Now let's say you give a compound called catechol. What is the other? Do you? Take the number of the last, the customer number of the last. Then, this is the same thing, what is the other? So, let's say this is catechol and this compound reacts with SO, B, OH minus. क्या बनाएंगे अल्कोहल है यहाँ की क्वेश्चन अल्कोहल लेकर जाएगा वाटर रिमूव करेंगे तो वो क्योंकि फॉर्मेशन ऑफ दिस टाइप ऑफ कंपाउंड इज अ फॉर्मेशन ऑफ दिस टाइप ऑफ कंपाउंड Now if you have one more mole, what should I do? Maybe you can complete it. One more mole, a reaction will have complete compound. One more mole, then it will come from this side also. So you get a compound like this. Okay. One more mole, you can get a compound like this. Next compound is Dirac. NAD-D407.10H2. Next compound is Dirac or NAD-D407.10H2 also called Dirac. Now first of all, structure of this compound. So structure of NAD-D407. The structure of NAD-D407, where is NA? NA is a minus charge. Minus charge one is the same plus charge larger than one is NA plus. The minus charge is the same one is NA plus. Charge is two, so you have to do one after you use it. Addition is doing it. Do it. Now if you count this compound atom, you have two sodium. You got B1234. You got 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Actually, how many do you have? ज्यादा हो रहा है तो यहाँ पे वैल्यू भी यहाँ पे आपका अटैच हो रहा है प्रॉपर्टीज ऑफ दिस कंपाउंड नंबर वन रिएक्शन विद कॉन्सेंट्रेटेड एसिड रिएक्शन विद कॉन्सेंट्रेटेड एसिड कैन गिव फॉर्मेशन ऑफ डोरिक एसिड तो इस बेसिक प्रोडक्शन हम बार बार लिख चुके हैं दोनों बच्चों को प्रोफेशन रिएक्शन यूज किए थे अभी आपने एन ए डी डी फोर ओ सेवन की रिएक्शन कहीं ऐसी नाटक संख्या रखी है तो जरूरत नहीं उसकी तो दूसरी रिएक्शन होगी एन ए डी डी फोर ओ सेवन का मीटिंग इफेक्ट मार्क जो क्वेश्चन बता रहे हैं एन ए डी डी फोर ओ सेवन मीटिंग इफेक्ट वेरी इंपॉर्टेंट रिएक्शन हीटिंग टाइम जो एन ए डी डी फोर ओ सेवन वाटर अलग हो जाएगा पहले तो केमिस्ट्री अलग हो गया नाउ दिस इज कॉल्ड डिराक ब्लास्ट
फर्दर हेल्प करोगे ये सॉल्यूशन देगा सोडियम मेटाबॉलिक एनर्जी प्लस बोरिक एनहाइड्राइड और बोरॉन सिक्सटी ऑक्साइड दैट इज B2O3 ओके ना उसी को बोलते हम लोग ग्रासी बीज और उसका दूसरा नाम है बोरेक बीज दिस इज ब्लू इन कलर फॉर लाइक इट आफ्टर हीटिंग कैंडल्स NO2 and O2 ओके टाइफून मधे एक्सेस NO2 ऑल नाइट्रेट आफ्टर मीटिंग ऑक्साइड NO2 एक्सेस एल्कोहल मधे जो NO2 नेक्स्ट नाइट्रेट ऑफ सिल्वर लाइक सिल्वर नाइट्रेट नाइट्रेट ऑफ सिल्वर कैन गिव सिल्वर नाइट्राइड प्लस ऑक्सीजन KgNO2 प्लस हाफ सोडियम नाइट्रेट ऑफ सिल्वर एंड मर्करी कैन गिव नाइट्राइड एंड ऑक्सीजन सिमिलरली फॉर मर्करी इट कैन गिव Hg+2NO2+O2 ये बहुत कॉम्बिनेशन हो गई यहाँ पे HgNO2 बन रहा है सिंपली Hg बन रहा है और अगर माइक्रोस लोग Hg2NO2 हो गए हीट कर लेते हैं तो ये भी Hg बनाता है ये भी NO2 बनाएगा और ये भी O2 बनाएगा तो ये रिएक्शन डिफरेंट होगी यहाँ पे नाइट्रेट ऑफ अमोनिया गैस फॉर्मेशन ऑफ एन अमोनियम नाइट्रेट अमोनियम नाइट्राइट नाइट्रेट तो N2 अब इसमें याद रखा जाता है जहां पे NO3 वहां पे N2 A2H है और जहां पे NO2 वहां पे सिर्फ N2 वहां पे OH का नहीं है पांच में फॉर्मेशन लगेगी वो तो उसके अंदर NO2 एस वाले गैस को ठीक है बाकी कुछ भी गेस नहीं होगा ओके सोडियम सल्फेट वहां पर नहीं होता है तो लिथियम कैसे होके बाकी फाइव हीट करने के डिपेंडेंस नहीं होंगे अमोनियम सल्फेट को हीट करने में क्या होगा अमोनियम सल्फेट को हीट करने में क्या होगा सोडियम अमोनियम H2SO2 एंड वाटर ये पूछ सकते हैं आपसे कौन कौन सी गैसें लगेंगे ABCD चार ऑप्शन मॉडर्न वन में ABCD चार ही ऑप्शन सही है अमोनिया H2SO2O2 क्लोरीन सल्फेट इन प्रेजेंस ऑफ B2O3 इफ यू यूज दिस कंपाउंड यू कैन मेक फॉर्मेशन ऑफ PrSO2 तो सॉरी प्लस SO3 गैस PrGO2 हो गई प्लस SO3 गैस PrSO2 एंड BO2 एज अ होल BO2 माइनस वन BO2 अपने आप में पूरा जो होगा माइनस वन जब अपने कंपाउंड लगा था PrBO2 हो गई ओके तो PrBO3 BO2 हो गई प्लस सल्फर का ऑक्साइड नेक्स्ट इज सोडियम मेटाबॉलिक प्लस मेटल ऑक्साइड सोडियम मेटाबॉलिक दैट इज NaBO2 प्लस मेटल ऑक्साइड कैन गिव ऑर्थो बोरो कैन गिव ऑर्थो बोरो ऑर्थो बोरो कैसा बनेगा ऑर्थो बोरो NaBO4O7 रिएक्शन विद कैल्शियम क्लोराइड क्या करोगे यहां पर आयरन एक्सचेंज करके क्या बनेगा
की जरूरत नहीं है क्योंकि एनर्जी से डबल चार्ज होती है जब आप तो सिंपल इंजन एट सी ए जी फोर ओ सेवन प्लस टू एन एच सी आई एन एच सी सेकेंड रिएक्शन एन ए टू जी फोर ओ सेवन प्लस अमोनियम क्लोराइड चांदे टू बी एन प्लस बी टू ओ थ्री प्लस टू एन एच सी तो इंटरवेंट इज बिग नंबर रिकॉर्डिंग नोट कर लीजिए एक्सपोर्ट सॉल्यूशन ऑफ बोरा सेकेंड आज डॉक्टर सॉल्यूशन और एक्सपोर्ट डॉक्टर सॉल्यूशन दिए गए डॉक्टर सॉल्यूशन को तो बोलते हैं जो अपने पीएच में चेंज रजिस्ट करें तो बिकॉज ऑफ यू नो वीक एसिड तो ये वीक एसिड बिटवीन डबल जो होता है सॉल्ट ऑफ वीक एसिड जो स्ट्रॉन्ग बेस को कुछ नहीं करते वीक एसिड के साथ या फिर सॉल्ट ऑफ वीक बेस जो स्ट्रॉन्ग एसिड को रख दो वीक बेस के साथ ये डबल होता है तो डबल कहते हैं जो एक्सिड भी बोलती है क्योंकि यहां पर आप डिस्ट्री कर जा रहे हैं एक्स्ट्रा सोल्यूशन जब हो गए तो उसके लिए फाइनेंस भी होंगे और ये कुछ एसिड सामने भी है तो वीक एसिड है और उसके एक्स्ट्रा सोल्यूशन है मतलब क्या है साइंस भी है तो इसलिए यू हैव बी फोर ओ सेवन एच टू बी फोर ओ सेवन का कॉम्पोजिशन विद बी फोर ओ सेवन माइनस टू तो ऐसा सोल्यूशन यहां पे डॉक्टर लेकर शो करने की टेंडेंसी रख सकते हैं नेक्स्ट टाइम बी फोर ओ सेवन माइनस टू रिएक्टिंग विद वाटर समझे फॉर्मेशन ऑफ डी ओ सोल्यूशन डी ओ सोल्यूशन विद डी ओ ऑल्सो माइनस आई एम से दिस इज दिस इज कॉन्जुगेट टू ईच अदर वन इज एसिड एंड दिस इज इट्स कॉन्जुगेट बेस तो एक एसिड है और दूसरा एक एसिड का कॉन्जुगेट बेस है तो वी क्या है कैसे ये रिएक्शन कुछ ऐसे ही है जैसे आपने लिखा हुआ मान लीजिए सी एच सी सी ओ माइनस प्लस वाटर ओके सी एच सी सी ओ माइनस प्लस वाटर करोगे तो वहां पर क्या बनते हैं सी एच सी सी ओ एच प्लस एच प्लस अगर यही जो आप लोग एन एच फोर प्लस दोनों ही वीक है तो एन एच फोर प्लस करिए सर एन एच फोर ओ एच प्लस सॉरी सी एच सी सी ओ एच प्लस एच प्लस एन एच फोर एच प्लस फोर्थ माइनस ये जो रिएक्शन होगी तो ये रिएक्शन एग्जैक्टली इसी लाइन से जा रही है जैसे बी फोर सेवन रिएक्शन जैसे हाइड्रोजन जो सॉल्ट ऑफ वीक एसिड ऑफ वीक बेस वीक एसिड वीक बेस का सॉल्ट अगर हाइड्रोज करते हैं तो रिएक्शन क्या होती है वहां पर दोनों रिएक्शन कंसिडर करते हैं उसके बेसिस पर काम कर सकते हैं यहां पर ओस ऑफ एल्यूमिनियम वन इज कोरंडम फॉर ए टू ओके देन वी हैव डायक्सो डायक्सो इज ए टू ओ टू डॉट एस टू देन डॉक्सो इंपॉर्टेंट हो रहा है डॉक्सो का फॉर्मूला क्या होगा ए टू ओ टू डॉट टू एस टू देन जिलेट साइड जैसे देखने की जरूरत नहीं है जिलेट साइड यहां पर टू हो जाएंगे देन यू हैव ट्रायोलाइट ट्रायोलाइट दिस इज एनर्जी एयर दिस इज इंपॉर्टेंट हो तुम कह रही इसका नाम पता नहीं आपको देन यू कैन हैव माइका फेस्टा एक्सेट्रा साइड ऑफ माइका फेस्टा क्ले साइड ऑफ माइका फेस्टा इन सभी से एल्यूमिनियम मिल सकते हैं अभी ब्लीचिंग एयर के रंग से बात हो रही है तो ब्लीचिंग इज अ प्रोसेस इन मेटलर्जी मेटलर्जी में ब्लीचिंग का मतलब क्या होता है व्यवस्थित कर रहे हैं तो ब्लीचिंग इज अ प्रोसेस एंड विच प्योर ओर इज डिजॉल्व प्योर ओर इज डिजॉल्व एंड इंजरी कैन बी रिमूव इंजरी
pure ore is dissolved and impurities can be removed easily. For example, let's say you have Al2O3. But the Al2O3 you have sodium carbonate, you have to see the alkaline mix of the potassium carbonate, sodium carbonate. The compound carbonate. Al2O3 with NaCl3, with KaCl3, heat subject. अगर जो हीट करो CO2 कार्बोनेट को CO2 वैल्यू दैट इज वैलिड. अदर देन दैट यू गेट दिस सोडियम विल बी मिक्स विद दिस एल्युमिनियम सॉल्ट और एल्युमिनियम ओर. तो बेसिकली यहां पे क्या हो रहा है, इंप्योरिटी डाला जा रही है ताकि एल्युमिनियम यहां पे ज्वाइन कर रहे हैं. कनेक्शन मिलेगा NaAlO2 सोडियम मेटा एल्युमिनेट NaAlO2. ये पहले ही कर चुके कहां पे करा है, एल्युमिनियम की रिएक्शन सोडियम हाइड्रोक्साइड से कहां पे बनता है NaAlO2. तो NaAlO2 फॉर्मेशन मिले यहाँ पे NaAlO2 एक जगह बन के आ गया. इसको रिएक्शन करा सकते हो कार्बन डाइऑक्साइड वाटर के प्रेजेंस में. तो ये फॉर्मेशन देते हैं एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड से. इसलिए वाटर चाहिए थे जो एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड बना सकते. एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड को हीट कर रहे ओके, और इसके लिए NaAlO2 बना सकते हैं. और Al2O3 का फोटो रिएक्शन करा दो कार्बन से, सल्फर से, फॉस्फोरस से. तो क्या कर सकते हैं, CaSO2, C2H5 डाइऑक्साइड बना सकते हैं और एल्यूमिनियम बना सकते हैं. ये एल्यूमिनियम फर्दर फॉर करना है तो यूज करते हैं लोग इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग, विच इज ऑल्सो कॉल्ड फॉर हेरॉइड प्रोसेस. ये डॉक्टर क्या वाले हैं, प्रॉब्लम यहाँ पे कार्बन यूज करेंगे इस प्रोसेस के लिए. नाउ देयर इज अ मेथड कॉल्ड परफेक्ट मेथड. परफेक्ट मेथड PECK, परफेक्ट मेथड. इन दिस मेथड यू गिव ओर सोक एंड एक्सपोजर टू हाई टेंपरेचर, हाई टेंपरेचर ऑफ द रेंज ऑफ 800°C. सॉल्यूशन कर सकते हैं यहाँ पे. अगर आपके पास कोक आपने मिक्स किया तो कोक का पता होता है नेचर कार्बन के ऑक्साइड बनाते से चार्ज करना. तो यहाँ से कोक का लगभग क्या होगा, CO2 CO2 निकल गया. अगर वहीं पर हम कोक के लिए तो सल्फर ऐड करेंगे तो उसका पता क्या होगा, SO2 SO3, इनके सल्फर डाइऑक्साइड डाइऑक्साइड बाहर निकालना. ओके, तो फिर डिपेंड करता हूँ विच पोजिशन इज प्रेजेंट. ओके, मान लो अगर आपके पास ओर है और ओर में SiO2 का कॉम्पोजिशन है, आपको कार्बन को हीट कर दिया तो क्या मिलेगा, SiO2 बाहर निकल सकते. तो बेसिकली प्रोसेस ऑफ ओर ये जहां पर हमें प्योर करना है, और प्योर करने एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड का फॉर्मेशन वहां पर मिल सकता है. एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड का प्रेसिपिटेट कैसा होता है, जिलेटिनस होता है. जिलेटिनस इन नेचर, जिलेटिनस यानी कि एलम. H2SO4 डॉट Y2SO4 होल्ड्राइव डॉट 24H2 वेयर एक्स इज मोनोवेलेंट कैटायन, दैट इज मोनोवेलेंट कैटायन, मोनोवेलेंट कैटायन एंड Y इज ट्राइवेलेंट. Now these are the compounds of ore, which are called the alum. This X cannot be lithium. Right on this one. Very important point. X cannot be lithium. Monovalent है, लेकिन lithium नहीं हो सकता. Sodium हो सकता है, potassium हो सकता है, लेकिन lithium नहीं हो सकता. Okay. Now simplest formula can be rearranged as X. H2O4 Y H2O4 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 H2
एक एट बाई फोर मल्टीप्लाई करते जा सकते हैं. तो सिंपल फॉर्मूला अगर तीन से मल्टीप्लाई करने के यहाँ एक वन इंटू टू वाई वन इंटू टू इज टू यहाँ पर सिक्स सिक्स ट्वेल्व इंटू टू थ्री फोर ऐसे फोर यहाँ पर कितना है थ्री वन फोर तो टू इंटू टू ऐसे फोर फ्रेडो थ्री वन एलम फेरिक एलम अमोनियम सल्फेट दैट एसी टू एच ओ फोर होल ट्वेल्व दैट ट्वेल्व फोर वाटर फेरिक एलम मैग्नेट एलम एलम कंपोनेंट विल कम टू टू एच ओ फोर एलम टू एच ओ फोर होल ट्वेल्व ट्वेंटी फोर एच ओ फोर मैग्नेट एलम like we can have rubidium alum, okay, potassium alum or potassium alum, potassium alum or potassium alum is K2SO4 dot Al2SO4 whole cell dot 24S2. Is that the same K2SO4, Al2SO4 whole cell dot 24S2. Like we can have soda alum, soda, sodium ionate, Na2SO4, dot Al2SO4, whole cell, dot 24S2. ठीक है ना. रिमेडियम एलम फर्स्ट में ही सोडियम के लिए रिमेडियम कर दो बाकी सब सेम है. जैसे बिकॉज रिमेडियम एलम पोटाश एलम तो के टू एस फोर डॉट ए टू एस फोर होल सेल डॉट 24S4 हीटिंग इफेक्ट ऑफ दिस रिएक्शन. सो हीटिंग इफेक्ट यू कैन गेट के टू एस फोर प्लस Al2SO4 whole cell plus 24S2 वापस से वही होंगे. लेकिन अगर इनको फर्दर हीट करें और हीट करें हम तो यहां समझ सकते हो K2SO4 क्योंकि हमें पता है पोटेशियम के सल्फेट ब्रेक नहीं हो सकते फर्दर. तो पोटेशियम सल्फेट यू गेट फ्रॉम Al2SO4 whole cell यू गेट Al2O3 Al2O3 और यहां से एवोल्यूशन मिलता है सल्फर डाइऑक्साइड गैस का. सबको देख सकते हैं और सल्फर डाइऑक्साइड फॉर्मेशन बन सकती है. ठीक है. एनी कंपाउंड ऑफ ईथेन कैन गिव क्रिम्सन रेड और ब्रिक रेड फ्लेम कलर. एनी कंपाउंड ऑफ सोडियम कैन गिव येलो और गोल्डन येलो कलर. Any compound of potassium, rubidium, cesium can give violet color. This will be available in root, no? It's really root related data we have. The next is for beryllium, you can get apple green color. And flame, apple green color. Strontium, the same as lithium. Okay? Strontium is same as lithium, crimson red color. Calcium is again brick red color. Brick red color. अब क्रिम्सन जो है ब्रिक रेड में बहुत अच्छी से नहीं करता है तो उनको कलर कनेक्टर मैं बता रही हूँ आपको पहले भी तो फॉर्मुला वगैरह कर चुके एनी सल्फेट प्लस बेरियम क्लोराइड चैंजेस बेरियम सल्फेट प्रेसिपिटेट barium sulfate precipitate which is white in color and as you know barium belongs to the group BAC or this function is under to that. So the white insoluble over is soluble over insoluble over soluble over insoluble over white precipitate two surface five nanoses char mein aare just insoluble. Next one N hydro AlCl3 and AlCl. N hydro AlCl3. Why we are using that N hydro? Because AlCl3 can form Al2Cl6 dot. Water. यहाँ पे water add हो सकता है further hydration में हो सकता है. So N hydro means where water is absent. So first is hydration reaction 2 Al plus CCl2
this L2 CL2. 2 L plus 3 CL2 gives L2 CL2 or 2 moles of AL CL3 or 2 moles of AL CL3. Aluminium gives HCl, silicon gives AL CL3 plus hydrogen. Because aluminium is above H plus. Aluminium is above H plus and electrochemical series. That's why it can release H sugar, hydrogen gas. Compound of aluminium like aluminum or L2O3 or different levels of carbon and chlorine or H2Cl2 can give AlCl3 plus carbon monoxide. Agar H2Cl2 lege to AlCl3 plus sulfur dioxide or trioxide. So these kind of compounds can be formed. Sugar degradation, AlCl3 is so very difficult to do. Even if you just cut it, NO2 will be one. है ना एनर्जी बन सकते हैं गैस यहाँ पे नहीं चल पाएगा यहाँ पे दो ऑप्शन हो रहे हैं तो पता नहीं चाहिए एल्यूमिनियम नाइट्राइड को यूज करते हैं नाइट्राइड एल टू ओ थ्री की रिएक्शन कार्बन सल्फर से कराओगे तो कार्बन मोनोऑक्साइड बाहर जाएगा और एल टू एच सी बन जाएगा ठीक है नेक्स्ट प्रिपरेशन मेथड में मैंने आपने नाम कर लिया आपका अब उसके बाद प्रॉपर्टीज पूछ लो वेरी इंपॉर्टेंट है यहाँ पे बहुत क्वेश्चन पूछते हैं जान एल एच टू एल सिक्स प्लस थ्री ऐसे समय से मिलना चला जाता है एल एच टू एल सिक्स प्लस थ्री नेक्स्ट पॉइंट एल प्लस थ्री एल प्लस थ्री और एल सी ओ थ्री एल सी ओ थ्री बी और लेट का सेट कैन कंबाइन विद अमोनिया द सेम रिएक्शन वाज शोन बाय बोरॉन रिकॉल दैट बी टू एच सिक्स प्लस टू एच सी गेट अमोनिया कैसे रिएक्शन हो रही है AlCl3 can plug with ammonia, but now this time it is requiring 6 NH3 molecules. And this can form compounds like AlNH3Al6. Plus 3 dot again. And if it's plus 3, then what is the same amount of atoms in it? 3. So compound can also look at AlNH3Al6. Al3. What is the name of this compound? For using among sulfur atoms. Hexamine. Aluminum. ट्राइक्लोराइड स्टैंडर्ड ब्रैकेट है उसकी कॉर्डिनेशन नंबर प्लस कॉर्डिनेशन नंबर नहीं ऑपरेशन नंबर थ्री रो नंबर लिखता है कॉर्डिनेशन है दैट इज टेबल ऑफ एल्काइलेशन रिएक्शन टेबल ऑफ एल्काइलेशन रिएक्शन यू कैन मेंशन दिस रेफरेंस टेबल ऑफ एल्काइलेशन टेबल ऑफ एल्काइलेशन रिएक्शन एल सी एल सी जी बिकॉज एल सी एल सी कैन फॉर्म एल सी एल सी माइनस एल सी एल सी इंटरेस्ट रेडी अवेलेबल फॉर रिएक्शन ऑन बेंजीन क्या रहेगा रिएक्शन सारी रिएक्शन जहां पे आपने लाइक एनओ टू अटैच किया ओके सी एस टू अटैच किया सी एस टू सी एस टू अटैच किया सी एस टू सी एस सी एस टू सी एस टू अटैच किया सारी रिएक्शन यहीं से आ रही है सी एस सी एस टू अटैच किया सारी रिएक्शन यहीं से आएंगे फिर गैस एल्काइलेशन और कैलेशन रिएक्शन नेक्स्ट पॉइंट इज अ कंपाउंड ऑफ एंटोडेरिक एलिमेंट एंटोडेरिक एलिमेंट दिस इज एंटोडेरिक बिकॉज इट कैन गिव एसिडिक एज़ वेल एज़ बेसिक नेचर सो एंटोडेरिक एलिमेंट का कंपाउंड लो और उसकी रिएक्शन ओ एस माइनस से करा दो तो एंटोडेरिक है नेचर में एंटोडेरिक कंपाउंड विद ओ एस माइनस कैन गिव वाइट प्रेसिपिटेट ऑफ हाइड्रोक्साइड वाइट प्रेसिपिटेट ऑफ एंटोडेरिक एलिमेंट वाइट प्रेसिपिटेट ऑफ एंटोडेरिक एलिमेंट हाइड्रोक्साइड वाइट प्रेसिपिटेट ऑफ एंटोडेरिक एलिमेंट हाइड्रोक्साइड ये भी हमेशा वैलिड होगा वाइट वाले डेल वहां पर ये दोनों में जा सकता है इसे कलर कभी चेंज नहीं करें कलर कभी शो नहीं करें तो कंपाउंड जैसे आपके पास रिएक्शन है एयर के ओर की रिएक्शन आप करा रहे हैं सोडियम हाइड्रोक्साइड से फॉर्मेशन मिलेगी एयर ओयल प्रोक्साइड इसका वाइट प्रेसिपिटेट वाइट अगर लिखना है तो आप देखेंगे जिलागनस प्रेसिपिटेट जिलागनस प्रेसिपिटेट अलॉन्ग विद फॉर्मेशन ऑफ रिएक्शन करके कंपाउंड दे सकते हैं हमें एन एल ओटू कैसे कितने सुंदर हो गए एन एल अगर ज्यादा मान में लगे तो रिएक्शन क्या बन जाएगी एन एल ओटू सोडियम मेटा एलुमिनेट रिएक्शन